अस्सलाम वालेकुम, मैं शादीन प्लम्बर। उम्मीद है सब दोस्त दोस्त होंगे। कल हमने दोस्तों को दिखाया था कि ये वाशरूमों के हम फिनिशिंग का जो आपको कर रहे थे वो बताया था, जो घरों में सीपेज आती है किन वजहों से आती है और इन सब कैसे बचा जा सकता है। तो वो सारी चीज़ें आप दोस्तों को हमने बताई थी। तो आज हम इसमें एक्सेसरी का काम कर रहे हैं। वेंटी लगाई, मैं थोड़ा सा लेट हो गया हूँ। ये नहीं भाई काम कर रहे हैं तो थोड़ा सा मैं लेट हो गया हूँ, तो इन्होंने ये वेंटी लगा दी है। कल हमने इसमें ये फिलिंग की थी पॉइंटों की, इसके बारे में आपको सीपेज के बारे में बताया था। ये सारे पॉइंटों की हमने पहले फिलिंग की है, वो सारी चीज़ें आपको बताई हैं। तो आज ये सीट की फिटिंग की और वेंटी फिटिंग हमने की है। आगे इसमें अभी हम ये एक्सेसरी लगा रहे हैं, साबुनदानी, टूथ ब्रश, टॉवल वगैरह, ये सारी चीज़ें लगा रहे हैं। नहीं भाई अभी इसमें सेटिंग कर रहे हैं। ये सारा इसका लेवल करके निशान लगाएंगे। मेन चीज़ होती है कि जो जैसे कि आप फिटिंग काम कर देते हैं कि फिनिशिंग में पता चलता है कि प्लम्बर ने किस तरह का काम किया हुआ है। तो ये जो चीज़ें आप लगा रहे हैं ये सारी चीज़ें आपको प्रॉपर दिखाएंगी। जैसे कि हमने ये वेंटी लगाई है, ये देखें आप। अभी इसमें जो एक्सेसरी लगा रहे हैं इसकी सारी फरमाइशें करके, लेकिन एक बात आपको बता दूं, जो प्लम्बर भाई काम करते हैं जब भी वाशरूम में सेटिंग करें या फिर इस तरह के एक्सेसरी लगाएं तो मालिक से लाजमी पूछ के फिर ये काम किया करें। जो ओनर होता है मकान वाला, उससे पूछ के लाजमी ये काम करना चाहिए। अक्सर चीज़ें गलत लग जाती हैं या फिर हम अपनी मर्ज़ी से लगाते हैं, लेकिन इस्तेमाल तो मालिक ने करना है, लेकिन उससे ये चीज़ें पूछ के लगानी चाहिए। जैसे ये सारी चीज़ें हमने ओनर जो है उससे हमने निशान लिए। अब इस जगह पे उसने बोला कि टूथ ब्रश लगा दे या साबुनदानी लगा दे, जो चीज़ वो मालिक है वो हम लगाएंगे। तो वो मालिक अपनी मर्ज़ी है। ये बैक साइड पे आप देखें, ये भी ओनर से पूछ के फिर हमने निशान लगाए। ये सारी चीज़ें जो हम फिट करेंगे आप दोस्तों को हम दिखाएंगे। इसका फिनिशिंग का जो हम काम करेंगे इंशाल्लाह दोस्तों के साथ साथ हम दिखाएंगे। इसका भी ये सीपी फिटिंग जो हमने करनी है, ये सेट पड़ा हुआ है सामने, ये टूटियाँ। इसके सीपी नोजलें नहीं आई हैं, तो मालिक सामान लेने गया हुआ है, तो जैसे सामान लेके आता है वो काम करेंगे, वो भी आपको दिखाएंगे। लेकिन अभी हमने हमारे पास चाल ये वाली है कि एक्सेसरी सेट लगा रहे हैं। पहले हमने वेंटी फिट कर दिए, साथ सीट फिट कर दिए। सीट के बारे में आपको बताता हूँ कि वाशरूमों में स्मेल बहुत ज़्यादा होती है, तो उसके बारे में आज दोस्तों को बताएंगे कि आपने किन चीज़ों पर एहतियात करनी है। अक्सर घरों में पी ट्रैप लगा होता है लेकिन फिर भी स्मेल आ रही होती है, तो स्मेल का बहुत बड़ा मसला है। एक सीपेज और दूसरी स्मेल, ये घरों में बहुत बड़ा मसला है कि हर घर में ये चीज़ है। तो इन चीज़ों में आपको बताएंगे छोटी छोटी एहतियात है, लेकिन आप ये करेंगे तो इंशाल्लाह बहुत बड़ा आपको फ़ायदा होगा। तो आपको ये दोस्तों को दिखाते हैं। आपको जो मैंने बताया था सीपेज के बारे में, अक्सर पॉइंट लीक हो जाते हैं तो पानी अंदर जाता रहता है। तो वो ये चीज़ है कि इसके अक्सर भाई फिलिंग नहीं करते, जब टाइल खाली होती है पानी अंदर चला जाता है, तो इस चीज़ का ख्याल करना चाहिए। अभी आपको मैं बताऊँगा स्मेल के बारे में। अक्सर क्या होता है कि पी ट्रैप लगा होता है लेकिन फिर भी स्मेल आ रही होती है, तो वो ये चीज़ है। इसकी ये देखिए फिलिंग, ये फिलिंग जो होती है ना, ये बायस है जो थिम्बल है, इसकी फिलिंग करनी बहुत ज़रूरी होती है। अगर हम इसकी फिलिंग नहीं करेंगे, ये जो चीज़ इसकी फिलिंग नहीं करेंगे, यह थिम्बल अच्छा नहीं होगा तो फिर ये स्मेल करेगा। इसका एक तो थिम्बल अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए, दूसरा ये कि इसका फिलिंग लाजमी वाइट सीमेंट से करनी चाहिए साथ, जिसमें गैप होगा तो फिर ये स्मेल करेगा। इन चीज़ों पर आप ख्याल रखेंगे तो इंशाल्लाह स्मेल भी नहीं आएगी और लीकेज भी नहीं। आगे जैसे हम ये काम करेंगे, दूसरी एक और चीज़ बता दूं, अभी तो हमने ये फिलिंग किया है। इसकी जब हम मिक्सर लगाएंगे तो इसके आगे जो अक्सर सीपी नोजल लगती है, घोड़ा जो लगता है ना, इसके आगे जो निप्पल लगती है उसको चेक करके लगाना चाहिए। वो भी मैंने वीडियो आपको लगाई हुई है, उसकी आप देख सकते हैं कि उसको चेक कैसे करना है, वो भी मैंने आपको बताया। तो वो जो चीज़ें हम करेंगे वो साथ साथ अभी फिर आपको दोस्तों को बताएंगे। वो पॉइंट आप चेक करके लगाएंगे। जब आप सीपी नोजल चेक करके लगाएंगे तो इंशाल्लाह लीकेज नहीं होगी। अक्सर उसमें बहुत बारीक सुराख होता है, जब हम उसको चेक नहीं करते हैं तो बाद में फिर वो लीकेज होती रहती है। तो उसको आप जब चेक करके लगाएंगे तो फिर वो लीक नहीं होगा। तो अगर लीकेज होगी तो पता चल जाएगा। तो अभी ये भाई ये काम कर रहे हैं, ये आपको दिखाते हैं। ये एक्सेसरी के निशान लगा रहे हैं। ये जो हम एक्सेसरी का भी काम, ये आपको दोस्तों को पूरे वाशरूम का हम लगा के दिखाएंगे कि किस तरह पे एक वाशरूम में पूरी एक्सेसरी, ये एक ही तरह का सारा काम होता है, बस थोड़ा बहुत मुख्तलिफ होता है। तो आपको पूरा वाशरूम एक लगा के दिखाएंगे, निशान भी ड्रिल करने के दौरान भी, और जो फिटिंग करेंगे वो सारा आपको दिखाएंगे। तो जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो हमारे दोस्तों का टाइम से पहुँचती रहे। ये मुकम्मल आपको हम काम दिखाएंगे। अभी एक्सेसरी लगा रहे हैं, फिर टूटियाँ वगैरह लगाएंगे तो वो भी आपको दिखाएंगे।
फिर निशान पे लग निशान निशान बाहर निकलने से Evet, orada. नीचे बैठ के खा ली बात